अस्सलाम वालेकुम वीरों की हालत खैरियत है माशाल्लाह। कटियाँ चेक कर तसल्ली VIP क्वालिटी वाले बच्चे माशाल्लाह बहुत मंडी ते आए हो कमाल बच्चे माशाल्लाह। मंडी बहुत तेज़ी अज VIP क्वालिटी वाले गन्नी भी जानवर आते हैं तसल्ली करो माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत ईजी गाहकी बहुत है। गैंबर रोड बड़ा कैंट तो 13 किलोमीटर लगती गैंबर रोड से पाकपता रोड मलकदा चौक बहुत जल्द दिन मंडी लगती भाईजान। हर तरह के जानवर मौजूद होंगे जिस भाई ने चाहिए उन्होंने विजिट करे मंडी बहुत जल्द दिहाड़े आके अपना माल है। कटियाँ कट्टे भी मौजूद होंगे माशाल्लाह जी। बहुत तेज़ी है माल माशाल्लाह बड़ा सेल है के दमकार है माल शार्ट है कमाल के जानवर VIP क्वालिटी वाले खाने रश गेट से बहुत रश है चली करो। पानी भी माशाल्लाह निज़ाम टाइट है।